हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है स्नोरिंग, यानी रात को अगर पेशेंट सोता है ना तो उसको खर्राटे जैसे आवाज़ें आती रहती है तो वो परेशान रहते हैं। ऐसा भी लगता है उसको कभी कभी कि वो लगता है उसको दम घुट रहा है, वो लंबा सांस कभी कभी लेने लगता है। तो इस खर्राटे में जो दवा हम बता रहे हैं वो आप दवा ले सकते हैं। आपको काउंटर पे मेडिसिन काउंटर पे आपको मिल जाएंगे। इसका जो कंपोजिशन है वह है ऑक्सीमेटाजोलिन नेसल ड्रॉप। इसका ब्रांड नेम है ओट्रिविन नेसिबियन। इसको कोई एक ले सकते हैं, नेसोबियन या ओट्रिविन। इसको 2 बूंद दिन में 3 बार लेना है, सुबह, दोपहर और शाम में, तो आपको ये ठीक हो जाएगा। थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।